अगर आपकी वॉश वाली मोटर इस तरीके से चल रही है और आवाज़ कुछ इस तरीके की आती है, तो इसका मतलब है कि आपकी वॉशिंग मशीन बिल्कुल सही है। लेकिन आवाज़ किर्र पिर्र खटर पटर और बहुत तेज़ साउंड करता है, ऐसा लगता है कि आपकी वॉशिंग मशीन की जो साउंड है वो बदल चुकी है। तो आप दो तरीके से पता लगा सकते हैं कि क्या चीज़ ख़राब है। आप पीछे की तरफ जाएंगे, यानी वॉशिंग मशीन पीछे से खुल जाती है, तो उसमें दो चीज़ें होती हैं। एक तो मोटर होती है जो नीचे से व्हील को घुमाती है, जिससे पानी इधर उधर होता है, और दूसरी चीज़ जो घुमाने वाली एक पुली होती है, जिसको हम गियर बॉक्स भी कहते हैं, यहाँ पर लगी होती है। ये जो तीर देख रहे हैं यहाँ पर लगी होती है, तो गियर बॉक्स होती है। और उन दोनों के बीच में एक रबड़ का पट्टा सा लगा होता है, जो मोटर की सहायता से इसको घुमाता है। ये जो चीज़ है आपने देखी, तो इन दोनों में से किसी में भी एक खराबी आ सकती है। कैसे चेक करेंगे? आप मोटर वाले पट्टे को, जो है काला वाला रबड़ का पट्टा है, उसको उतार दीजिए, वो उंगलियों से उतर जाएगा। और जो गियर बॉक्स है उसको अपने हाथ से ऐसे घुमाइए। अगर उसमें खटर पटर कर पर या किसी भी तरह की आवाज़ आ रही है, या वो लीक हो रहा है, या वो हिल रहा है, तो गियर बॉक्स खराब है। नहीं तो उसके बाद मोटर का जो सॉफ्ट होता है उसको चला के देखिए, अगर उसमें कोई आवाज़ आ रही है तो वो ख़राब हो सकता है। 99% केस में अगर वॉशिंग मशीन में कोई भी आवाज़ आती है, तो उसका मतलब सीधा सा होता है कि आपका गियर बॉक्स ख़राब हो गया है। गियर बॉक्स आप खुद से भी बदल सकते हैं, 450 से लेके 500 रुपये में आ जाएगा। अलग अलग कंपनी का अलग अलग रेट है। ठीक है, ये आप अपने मार्केट में जाके पता कर सकते हैं। तो इस तरह से गियर बॉक्स खुल जाता है और इस तरह से सेट हो जाता है। 99% गियर बॉक्स खराब होता है। गियर बॉक्स में कुछ नहीं रहता, उसके अंदर काफ़ी सारी पुली होती है, जिसकी वजह से गियर बॉक्स काफ़ी घूमता है। और उसके अंदर मोबिल ऑयल ऑयल रहता है, जिससे अंदर जो मशीनरी है वो सॉफ्ट तरीके से काम करती है। लेकिन जब वॉशिंग मशीन पुरानी होने लगती है, तो पानी धीरे धीरे रिस के उसके अंदर चला जाता है और ऑयल में पानी मिलके वो ख़राब हो जाता है। यानी मशीन आपस में ही रगड़ खाने लगती है, और उसकी वजह से वो घिसना, उसके जो दांतें होते हैं अंदर से घिस जाती है, इसलिए वो आवाज़ करने लगती है। तो ये बदला नहीं जाता, इसको पूरा ही चेंज किया जाता है, यानी पूरा ही बदला जाता है। उसको खोल के रिपेयर नहीं हो सकता। इस तरीके से आप इसको फाइंड आउट कर सकते हैं और सही कर सकते हैं। और इसकी जो वॉश मशीन की जो आवाज़ है वो बिल्कुल सही है, क्योंकि अब ये सही हो चुका है। अभी मैं खोल के दिखाऊंगा पुरानी वाली के अंदर क्या चीज़ें हैं और क्या चीज़ ख़राब होती है। तो इसके अंदर ये इस तरह का मोबिल ऑयल टाइप का रहता है, जो कि पानी धीरे धीरे सॉफ्ट से रिस के या कहीं लीकेज होके इसके अंदर जमा हो जाता है, और ये ऑयल ख़राब हो जाता है, जिसकी वजह से अंदर जो मशीनरी है वो आपस में रगड़ खाने लगती है और आवाज़ करने लगती है। 4 प्लस ये है गिरारी 5 में। प्लस छठी गिरारी ये है ऊपर। और इन सब में मोबिल मोबिल लगा रहता है। हाँ ग्रीस तो ये तो रमा के लिए होता है।